नेपाल का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? गाय। सिंगापुर का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? शेर। पाकिस्तान का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? मारखोर। इटली का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? भेड़िया। श्रीलंका का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? हाथी। अफगानिस्तान का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? हिम तेंदुआ। ब्राजील का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? जैगुआर। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? कमेंट में बताऊं।